सो वेरी गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, वेलकम टू न्यू वीडियो ऑफ अहमदाबाद बर्ड स्मार्ट। आज मैं आप लोगों के लिए कुछ लव बर्ड्स लेके आया हूँ। 12 पेयर का लव बर्ड का लॉट है। सारे ही दोस्तों सेमी एडल्ट बर्ड्स है ये, यानी कि इस बार जब ब्रीडिंग सीज़न आएगा प्रॉपरली अगस्त में आप इसकी ब्रीड ले सकते हो, जैसे ही ब्रीडिंग सीज़न स्टार्ट होगा। अभी ये सारे सेमी एडल्ट है। 12 पेयर का लॉट है। पूरा लॉट आपको परचेस करना होगा। ग्रीन बर्ड एक भी नहीं है, सारे मिक्स कलर में है। गोल्डन, ब्लू, वॉयलेट, माऊ, सेबल सब इसके अंदर मिक्स आएंगे। डायरेक्टली मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो। प्राइस के लिए नंबर है 8530329381। ये मेरा नंबर है। मैं फ़ोन ना उठाऊं तो सलमान भाई को आप डायरेक्टली बात कर सकते हो 8866992330 पे। बहुत अच्छे लव बर्ड्स है, चांस मिस मत करिए। 12 पेयर का लॉट है, सारे ही अवेलेबल है। थैंक यू।